हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। ठोड़ी से किसी भी इंसान का नेचर कैसे जान सकते हैं, इस वीडियो में जानिए। मनुष्य के चेहरे का हर हिस्सा उसे सुंदर बनाने के लिए ज़रूरी होता है। यदि चेहरे के किसी भी एक हिस्से को हटा दिया जाए तो सुंदर चेहरा बदसूरत हो जाएगा। तो चलिए आज हम ठोड़ी के बारे में बात करते हैं। ठोड़ी देखकर आप किस प्रकार किसी के भी नेचर को जानेंगे। सामान्य ठोड़ी, ये ठोड़ी बहुत फलदायक होती है। इस प्रकार की ठोड़ी होठों के ठीक नीचे समांतर रूप से होती है। ऐसी ठोड़ी वाले लोग हमेशा सच बोलने वाले और अपने नियमों का पालन करने वाले होते हैं। ये लोग गंभीर और कम बोलने वाले होते हैं। ये कम ज़रूर बोलते हैं, लेकिन जब भी बोलते हैं काम की बात ही बोलते हैं। इनकी बातों को सिरे से नकारा नहीं जा सकता। गोल ठोड़ी, जिन लोगों की ठोड़ी गोलाकार होती है, ऐसे लोग छोटी छोटी बातों पर भड़क जाते हैं। ये हर काम बहुत जल्दबाजी से करते हैं, इसलिए कभी कभी इनके काम बिगड़ भी जाते हैं। ऐसे लोग स्वयं को क्रोधी दिखाने का प्रयास तो करते हैं, लेकिन ये अंदर से बहुत डरपोक होते हैं। अंडाकार ठोड़ी, इस प्रकार की ठोड़ी शुभ होती है। इस प्रकार की ठोड़ी वाले लोग भावुक, नटखट, कला प्रेमी, व्यवहारिक और ऊंचे विचारों वाले होते हैं। ऐसे लोग कला के क्षेत्र में नाम कमाते हैं। इनका जीवन एक खुली किताब की तरह होता है। इन्हें इनके जीवन में कई सफलताएं देखने को मिलती हैं, लेकिन ये प्रयास करते रहते हैं और सफलता को पाकर ही दम लेते हैं। लंबी ठोड़ी, जिन लोगों की ठोड़ी सामान्य से थोड़ी सी लंबी होती है, ऐसे लोगों में अनेक गुण होते हैं। ऐसे ठोड़ी वाले लोगों का मन स्थिर रहता है। ये एक ही लक्ष्य बनाकर लगातार उसे पाने के लिए संघर्ष करते रहते हैं। जब तक ये अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच जाते, चैन से नहीं बैठते। इनका निश्चय बहुत पक्का होता है, मगर कई बार ये लोग बहुत जिद्दी और क्रोधी भी हो जाते हैं। छोटी ठोड़ी, ऐसी ठोड़ी सामान्य से थोड़ी छोटी होती है। ऐसी ठोड़ी वाले लोग आलसी, असंतोषी, विवेकहीन होते हैं और काम से भागने वाले होते हैं। इनके मन में कोई महत्वाकांक्षा नहीं रहती, इसलिए ये कामचोर प्रवृत्ति के होते हैं। मुंह के अंदर दबी हुई ठोड़ी, ऐसी ठोड़ी चेहरे से थोड़ी अंदर की ओर दबी हुई रहती है। ऐसी ठोड़ी वाले लोग काफ़ी चंचल होते हैं, साथ ही ये आलसी, निराशावादी व मायूस भी होते हैं। ये मानसिक रूप से पूर्ण स्वस्थ नहीं दिखते, इसलिए इनमें सोचने समझने की क्षमता भी आमतौर पर थोड़ी कम होती है। ये बहुत अधिक बोलते हैं, लेकिन ये क्या बोल रहे हैं और क्यों बोल रहे हैं, इस बात का अंदाज़ा इन्हें भी नहीं होता। आगे निकली हुई ठोड़ी, ऐसी ठोड़ी चेहरे से थोड़ी आगे की ओर निकली हुई होती है। ऐसे लोग अपने काम के लिए कर्मठ और गतिशील होते हैं। इसके साथ ही इनमें कुछ अवगुण भी होते हैं। ऐसी ठोड़ी वाले लोग स्वार्थी, पैसों के लिए कुछ भी करने वाले, धूर्त और कपटी होते हैं। इन पर आसानी से भरोसा नहीं किया जाना चाहिए। ये लोग बिना बात किसी से भी लड़ने को तैयार रहते हैं। ऐसी ठोड़ी वाले लोग बड़े अपराधी होते हैं। अपराध करना जैसे इनका शौक होता है। वर्गाकार ठोड़ी, ये ठोड़ी समकोण की स्थिति में होती है। ऐसी ठोड़ी वाले लोग आमतौर पर आर्थिक रूप से संपन्न होते हैं। इनके पास धन दौलत की कोई कमी नहीं होती। इसी पैसे के कारण इनमें कई अवगुण आ जाते हैं। इन्हें आराम पसंद होता है, इसलिए ये थोड़े आलसी भी होते हैं। इनके पास अपने आराम का हर सामान उपलब्ध होता है। ये कोई भी काम दिल से नहीं करते, इसलिए लोग इन्हें कम पसंद करते हैं। चौड़ी ठोड़ी, ऐसी ठोड़ी सामान्य से थोड़ी चौड़ी होती है। ऐसी ठोड़ी वाले लोग एकांत प्रिय होते हैं। ये अपनी दिल की बात किसी को नहीं बताते। ये लोग बहुत भावुक होते हैं। जो भी काम करते हैं दिल से करते हैं। इनमें बनावटीपन बिल्कुल नहीं होता। इतने गुणों के बाद भी इनमें कुछ अवगुण होते हैं जो इन्हें थोड़ा निम्न स्तरीय बनाते हैं। कभी कभी इनका मन बहुत चंचल भी होता है। ये लोग दिन में सपने देखने वाले होते हैं, यानी ये वही सोचते रहते हैं जो इन्हें अच्छा लगता है। कभी कभी ये वास्तविकता से बिल्कुल अलग सोचते हैं, जिसके कारण इन्हें हंसी का पात्र भी बनना पड़ता है। तो दोस्तों, आज मैंने आपको इस वीडियो में बताया है कि आप ठोड़ी को देखकर किसी भी मनुष्य का स्वभाव कैसे जान सकते हैं। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, अपने प्रियजनों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।